हेलो गाइस, आज अनबॉक्स करेंगे डेनिम जींस। इसको मैंने ऑर्डर किया था ग्लो रूट से, इसका प्राइस है सिर्फ 299। आप देख सकते हैं ब्लैक पैंट है। आ जाएगी बस पेटी में। पेटी में आ जाएगी। टाइट तो वही थोड़ी बहुत करानी पड़ सके। चंडीगढ़ की पैंट है। बैंड बच जाएगी। सही है, बढ़िया बना। चल रही आज के बाद।